दिखेगा। ये दिखा देख सकते हैं गाइस, ये पूरा घायल हो आँख चुका दिखा। है। पूरा आँख इसका खत्म हो चुका है। एक दूसरे पैरोट ने इसको मारा था। तुमको हमने कैसे हो रहा इसको है? बचाने के लिए ट्राई किया और इसको लेके आए। और आप देख सकते हो आँखों की कंडीशन कितनी देखो ज़्यादा जूम ख़राब है करने पे। भाई। बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल सिचुएशन में जिंदा है ये अभी भी, लेकिन मरने जैसी हालत में। पूरा मतलब अधमरा टाइप का है पूरा का पूरा। मैं ही लगा रहा हूँ लेप इसको। बाद में मैंने वॉइस रिकॉर्ड किया है ये देखो इसको हल्दी लगाए रहे हैं इसको। और ये बाकी हमारे मिट्ठू लोग उनको भी हमने अच्छे से तेरे को लग रहा है पृष्टि बचेगा ये? ये लड़ रहे थे यही नहीं, ये वाले मिट्ठू में तेरे को लग रहा है बाहर गिरे पृष्टि मैंने रेस्क्यू किया बचेगा? इसको हमने। ये हमारा घर का मिट्ठू नहीं है, चांसेस देख बता। सकते हो। फिर हमने इसको कपड़ा लगाने के लिए सोचा, लेकिन हैं? इसकी आंखों में दर्द होता है इसलिए हमने नहीं लगाया। ये बहुत ज़्यादा चिल्ला रहा था, इसने मेरे को बहुत बार बाइट भी बच दिया, जाए लेकिन तब भगवान फिर मैंने करे। ये ग्लव्स लगाया क्रिकेट वाला। इससे थोड़ा ये बाइट कर रहा था तो उससे उतना पता नहीं कौन चलता गुस्सा था, कर रहा है? इसलिए मैंने ये ग्लव्स लगा लिया। अब ये देखोगा इसकी कंडीशन कितनी गया। ज़्यादा खराब है। इसको लिप लगा रहे थे। गया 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 अब ये बहुत ही ज़्यादा चिल्ला रहा था, गया। फिर थोड़ी देर में शांत हो गया उतना। बचा है देखना। लेकिन काटना नहीं छोड़ा। कैसे? इसने कपड़ा की कुछ जरूरत खा नहीं ही है रहा वैसे था, लग रहा है। पानी पिया बस। अभी भी इसका गर्दन बहुत मतलब चल नहीं पा रहा बढ़िया से। ये सोच रहा है कि कुछ तो हो रहा है मेरे साथ। जो हो ए देखो पगला गया वो वाला। छोड़ भागला हो नहीं भाग नहीं रहा है। तू कहाँ रहा भाग रहा है? Now Dania gana love. That is the Mittu.